ये वैगनार गाड़ी है। इस गाड़ी में एंड्रॉयड स्क्रीन लगी है, एक इनबिल्ट एम्प वाली बेस ट्यूब लगी है। ये इनबिल्ट एम्प वाली बेस ट्यूब लगी है। अभी गाना चालू नहीं है, ये अपने आप ही दुब दुब कर रहा है। गाड़ी में कोई सॉन्ग प्ले नहीं है, सिर्फ चाबी ऑन है, इग्निशन ऑन है और ये इस तरह से साउंड कर रहा है। आओ इसे रिपेयर करें। इसकी रिपेयरिंग के लिए हमने इसमें लगाया है एक आरसी कन्वर्टर। ये है आरसी कन्वर्टर, ये लगाया हमने। ये आरसी कन्वर्टर लगाया है। अब हम इसकी आगे की केबलें हटा के जैसे इसमें लगाते हैं तो साउंड गायब। ये आरसी कन्वर्टर होता है इसी काम के लिए। आपकी गाड़ी में एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रही है तो वो एक्स्ट्रा नॉइज़ ख़त्म हो जाती है इस आरसी कन्वर्टर से।